अकाल सलात ने फरमायाब आसू लिहाद हिल आला री खुल्ले में थी सन मैं यू जद्दुल्हदीन कि अल्लाह रब्ज़त हर सदी के इब्ता में किसी ऐसी शख्सियत को मबूस फरमाता है भेजता है जिसके ज़रिए वो अपने दीन की तजदीद और अहिया का काम लेता है और यूँ पिछले चौदह सौ साल में अल्लाह इज़्ज़त ने मुजद्दीन का सिलसिला जारी फरमाया और मैं समझता हूँ कि इस दौर में इस सदी में ये ज़िम्मेदारी अल्लाह इज़्ज़त ने हजू सईदी शेख उम और तहरीक मिनहाजुल कुरान को अता की है और यहाँ हजू सईदी शेख उम फरमाते हैं कि शायद गुज्त सदियों में ये ज़िम्मेदारी एक अनफ़रादी ज़िम्मेदारी थी निज़ाम हयात हुकूमत और इकतदार और माशरे का कम्यूनिटी का सोसाइटी का निज़ाम पिछले अदवार में कुछ ऐसा था कि इनफ़रादी ज़िम्मेदारी गालिब थी मगर आजकल का दौर कुछ ऐसा है कि इनफरादी ज़िम्मेदारी भी मौजूद है मगर इसी के साथ साथ इजमाहीत का और जमात का दौर उसका ग़लबा आ चुका है इसलिए जो सैदी शेख उम फ़रमाते हैं जहाँ पिछले अदवार में पिछली कम्यूनिटीज़ में ये तजद की ज़िम्मेदारी अल्लाह रबुल्ज़त एक शख़्स या एक फ़र्द को अता फरमाता था इस सदी में शायद ये ज़िम्मेदारी हुजूर सैदी शेख उम को अता हुई है और इसी तरह ये ज़िम्मेदारी तहरीक में नहाजुल क्रान को बहसीत एक जमात भी अता हुई है माना ये कि जो शख्स भी इस तहरीक की सिद को ख़लूस से खिदमत करता है शिरकत करता है अपनी इनपुट देता है और किसी भी तरीके से कहीं ना कहीं खिदमत करता है मुनसलिक है अपनी इस्तात के मुताबिक कोई खिदमत करता है कोई ज़िम्मेदारी अदा करता है वो भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इस दीन की तजद और अहिया की जिम्मेदारी में शरीक है मैं समझता हूँ कि इस तहरीक के 43 थ्री में जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुजूर सैदी शेखुल इस्लाम से और इस तहरीक से काम लेना था वो तो काम ले रहा है मगर हजू सैदी शेख उमारते हैं कि अभी सतावन साल (57 सेवन ईयर्स बाकी हैं और ये ज़िम्मेदारी तहरीक में नहाजल क़ुरान के अगले नौजवानों और यूथ के कंधों पे है उन्होंने अगले सतावन और साठ साल इस ज़िम्मेदारी को आगे ले के बढ़ना है अल्लाह रब्ज़त इसमें इन्हें हिम्मत भी अता फ़रमाएगा मजीद ताक़त भी अता फरमाएगा हौसला भी अता फरमाएगा सलाहियत भी अता फरमाएगा तजद की जिम्मेदारी अल्लाह इज़्ज़त अता फरमाता है कामयाबी भी अता फरमाता है मगर एक ख़ास ज़िम्मेदारी हर तहरीकी फ़र्द के लिए काबिल गौर है वो ये है कि अल्लाह अल्ला रब इस तहरीक की तो हिफाजत फरमाएगा मंजिल मकसूद तक पहुँचाएगा मगर हमारा फरीज़ा हमारी ज़िम्मेदारी ये है कि हम हर लम्हा हर लहजा इस तहरीक से जुड़े रहें मुनसलिक रहें वस्ता रहें किसी न किसी सूरत किसी न किसी प्लेटफॉर्म में किसी ना किसी फोरम में अपने आप को इस तहरीक के साथ जोड़े रखें वाबस्ता रखें इस नस्बत को कायम मुदायम रखें और इस के साथ जुड़े रहें और यही रफ़ाकत का तस्वुर है